हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी फ्रेंड्स। आज हम जिस रिक्रूटमेंट की बात करेंगे वो असम राइफल में सीधी भर्ती आई हुई है और आप इसमें किसी भी स्टेट से आवेदन कर पाएंगे, यानी कि इसमें ऑल इंडिया वैकेंसी भी आई हुई है जिसमें टोटल पोस्ट आपको 300 प्लस वैकेंसी दी गई है। मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर पाएंगे और जो आपको इसमें पोस्ट मिलेगी तो कांस्टेबल के लिए यहाँ पर इसमें आपको वैकेंसी दी गई है। और अगर आप 10वीं पास है, यानी कि अगर आपने मैट्रिकुलेशन पास किया हुआ है तो आप इसमें आवेदन भी कर पाएंगे। और जो इस वैकेंसी की सबसे बड़ी बात रहेगी, जो इसमें आपके लिए एप्लीकेशन फीस रहेगा वो सभी कैटेगरी के लिए बिल्कुल फ्री रहेगा, यानी कि आप जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसी भी कैटेगरी से आवेदन करना चाहते हैं तो आप इसमें फ्री में आवेदन कर पाएंगे। तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। आज मैं इस वीडियो में इस वैकेंसी के बारे में आपको फुल डिटेल के साथ बताऊंगा, प्लस आपको उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी बताऊंगा, प्लस आपको ये बताऊँ किस प्रकार से आपको अपना आवेदन फिल करना होगा। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। लेकिन इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारी वेबसाइट पर आना चाहते हैं तो मैंने इसका लिंक आपको वीडियो को फर्स्ट कमेंट में दिया हुआ है। जैसे आप कमेंट बॉक्स में जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा। अगर आप उस लिंक पर क्लिक करते हैं तो आप इस वेबसाइट पर विजिट हो जाएंगे। फ्रेंड्स, जिसका रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइजेशन नेम है वो असम राइफल की ओर से नोटिफिकेशन जारी हुआ है, यानी कि इसकी ओर से भर्ती चलेगी। और फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो यार प्लीज़ यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। अब देखें फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे टोटल पोस्ट मिलेगी, यहाँ पर 312 पोस्ट मिलेगी टोटल। जो पोस्ट नेम है तो कांस्टेबल जीडी के लिए यहाँ पर आपको वैकेंसी दी गई है। हु कैन अप्लाई, तो उसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर पाएंगे, यानी कि अगर आप इसमें किसी भी स्टेट से आवेदन करना चाहते हैं तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और फ्रेंड, जो आज क्वेश्चन होगा ये रहा आपकी स्क्रीन पर। संसार का सबसे बड़ा महाकाव्य है, ऑप्शन ए महाभारत, बी रामायण, सी बाइबल, डी इनमें से कोई नहीं। जो भी आपको इसका राइट आंसर लगा हो नीचे यार कमेंट बॉक्स में प्लीज़ यार इसका आंसर जरूर बता कर जाना। अगर फ्रेंड्स हम इसके पे स्केल की बात करें, यानी कि जो इसमें आपकी सैलरी रहेगी हम उसकी बात करें तो काफ़ी अच्छी रहेगी। 5,200 से लेकर 20,200 रुपये पर मंथ तक का आपका पे स्केल, यानी कि इसमें आपकी सैलरी भी रहेगी। अगर फ्रेंड्स हम इसके एज लिमिट की बात करें तो अगर आपके एज 18 ईयर से लेकर 25 ईयर के बीच में है तो आप इसमें आवेदन भी कर पाएंगे। अगर आप SC/ST कैंडिडेट है तो आपको 5 ईयर की छूट मिलेगी। अगर आप OBC कैंडिडेट है तो आपको उसमें 3 ईयर की छूट भी दी जाएगी। यानी कि अगर आप OBC कैंडिडेट है तो 25 + 3 कर लीजिए तो जो आपकी एज हो जाएगी वो 28 तक ली जाएगी। 18 से 28 के बीच में आपकी एज होना अनिवार्य है। अगर फ्रेंड्स हम इसके एप्लीकेशन फीस की बात करें, सभी कैंडिडेट के लिए बिल्कुल फ्री रहेगा, यानी कि जनरल, OBC, SC/ST किसी भी कैटेगरी से आप आवेदन करना चाहते हैं तो आप इसमें बिल्कुल फ्री में आवेदन कर पाएंगे। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो यार रिक्वेस्ट है कि यार प्लीज़ यार एक लाइक जरूर कर देना। अब देखिए फ्रेंड्स, जो इसका सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा, यहाँ पर सबसे पहले आपका फिजिकल टेस्ट होगा, फिर रिटन एग्जाम होगा, फिर मेडिकल टेस्ट होगा, फिर आपका मेरिट लिस्ट रहेगा, यानी कि टोटल आपके यहाँ पर 4 स्टेज रहेगी। अगर फ्रेंड्स हम इसके एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपने मैट्रिकुलेशन पास किया हुआ है, यानी कि अगर आपने 10वीं पास किया हुआ है तो आप इसमें आवेदन भी कर पाएंगे। फ्रेंड्स, उसकी इंपॉर्टेंट डेट रहेगी 28 अगस्त 2019 से स्टार्ट हो चुका है। जो लास्ट डेट रहेगी सबमिट करने के लिए 26 सितंबर 2019 से पहले आपको आवेदन कर लेना, यानी कि इसकी लास्ट डेट 26 सितंबर रहेगी। अगर फ्रेंड्स हम इसके अप्लाई मोड की बात करें तो यहाँ पर जो अप्लाई मोड रहेगा ऑफलाइन मोड से आपको आवेदन करना होगा और जो उसका एड्रेस होगा वो आपको नोटिफिकेशन में मैं आपको बता पाऊंगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आवेदन करने के लिए आपको हमारी वेबसाइट पर आ जाना है। लेकिन इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ पर टॉप 5 सरकारी नौकरी देखना चाहते हैं तो यहाँ पर मैंने वो मेंशन की हुई है, आप यहाँ पर ये वाली चेक कर सकते हैं। जैसे कि BSF हुआ, ITBP हुआ, इंडियन नेवी में MTS की जो वैकेंसी आई हुई है उसके लिए आप यहाँ से देख सकते हैं, और जो CSF कांस्टेबल के लिए आई हुई है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो असम राइफल का एप्लीकेशन फॉर्म है आपको यहाँ पर आना होगा, सम इंपोर्टेंट लिंक्स। आने के बाद आपको यहाँ पर आ जाना है एप्लीकेशन फॉर्म, इसी के सामने क्लिक करें आवेदन करने के लिए। यहाँ से आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, अब से पहले मैंने एक वीडियो बनाया किस प्रकार से आपको अपना आवेदन फिल करना होगा। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं, उस वीडियो में मैंने आपको बताया किस प्रकार से आपको अपना आवेदन फिल करना है, किस प्रकार से आपको सेंड करना है, कौन से एड्रेस पर सेंड करना है, उस वीडियो में मैंने फुल डिटेल के साथ बताया। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा, हाउ टू फिल ऑफलाइन फॉर्म 2019 स्टेप बाय स्टेप इन हिंदी, क्लिक है, आपको उस पर क्लिक करना होगा। और इस वीडियो का लिंक, यानी कि जो आवेदन करने वाली वीडियो है उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो या तो आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, नहीं तो आप हमारी वेबसाइट पर आकर भी वो वीडियो देख सकते हैं। अगर आप इसका नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो यहाँ पर जो सेकंड लिंक है आपको उस पर क्लिक करना हो, यहाँ से आप इसका जो नोटिफिकेशन वो भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए पहला लिंक आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो उसका एप्लीकेशन फॉर्म आया हुआ है वो आपके सामने आ जाएगा।
अब देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म है वो डाउनलोड हो चुका है। आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म कांस्टेबल जेडी, यानी कि जो वैकेंसी है कांस्टेबल जेडी की है, तो उसी के लिए यहाँ पर इसका एप्लीकेशन फॉर्म जारी किया गया है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर एक फोटो लगाना होगा। यहाँ पर आपको किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, यानी कांस्टेबल जेडी फिल करना होगा। फिर आपको यहाँ पर अपना नेम फिल करना है, यहाँ पर आपको अपने पापा का नेम फिल करना है। इस प्रकार से आपको अपना आवेदन फिल करना होगा। और फ्रेंड, जो मैंने वीडियो बनाई हुई किस प्रकार से आपको अपना आवेदन फिल करना है, उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आप हमारी वेबसाइट पर भी वो आकर वीडियो देख सकते हैं। उस वीडियो में फुल डिटेल के साथ बताया गया है। अगर फ्रेंड्स अब भी आपका कोई क्वेश्चन है तो वीडियो कमेंट बॉक्स में पूछे, मैं जरूर रिप्लाई कर दूंगा। और अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।